जब से हमने ये सुना है कि खर्राटे भी जानलेवा साबित हो सकते हैं, हमें ये जानने की क्यूरियोसिटी है कि आखिरकार कैसे। इनको एकदम से खर्राटे लेते लेते बीच में खर्राटा रुक जाता है और एकदम से ये सांस भरते हैं, तो वो एक लंबे खर्राटे के साथ उठते हैं। तो उनको लगता है कि ये तो बहुत अच्छी चीज होगी, 2 मिनट के लिए सांस खर्राटा बंद हो गया, अब मैं सो जाता। तो जब भी हमारा सांस 2 मिनट से ऊपर रुकता है तो हमारे दिल की धड़कन आउटबर्स्ट हो जाती है, हमारी पल्स रेट 200 प्लस चली जाती है, ऑक्सीजन लेवल्स 50 से नीचे ड्रिप कर जाते हैं। तो सडनली एकदम से हमारा कार्डियक अरेस्ट या स्ट्रोक आता है और जो जानलेवा साबित होता है।